बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची नुआ अपडेट। दक्षिण अंडमान सागर में घूर्णिबलय 24 घंटे दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में लघुचाप। आज घूर्णिबलय नेब लघुचाप रूप। आग को बात्या नहीं बढ़ुची भय। एवं उपकूल मुहां लघुचाप 21 प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। भिजाइब वर्षा थराइब शीत। सेपटे आहरी बढ़ शीतर परिमाण। राज्य को थराउछि भयंकर शीत। आग को प्रबल शीत एवं एथिसह बात्या नहीं बढ़ुची भय। शीत सह बात्या घर बाहर मना। वृद्ध और शिशु को सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत आज ताजा खबर। तेज यहाँ संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करने सहित जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान वीडियो को शेयर करनी। जदि आपण मैंने आमर ये चैनल में नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता। तेज दक्षिण अंडमान सागर में घूर्णिबलय 24 घंटे दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में लघुचाप। बंगोपसागर में 24 घंटे सृष्टि लघुचाप आग को नेब अवपातर रूप। गत काली दक्षिण अंडमान सागर में सृष्टि होइछि घूर्णिबलय। परवर्ती 24 घंटे दक्षिण पूर्व बंगोपसागर लघुचापर रूप नहीं पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति करिब। लघुचाप सृष्टिर 48 घंटा पर घनीभूत हो केन्द्र पश्चिम बंगोपसागर अवपातर रूप नेब। तेबे भारतीय पानीपाग विभाग यही पूर्वानुमान करथिबा बेले आकु वेदर पानीपाग विज्ञान जासन निकोलस मुताबक अंडमान और निकोबर द्वीप निकट में आज राति किंबा आसंता काली राति सुधा एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेब। यह घनीभूत हो अवपात किंबा बात्यार रूप नेब। फल सप्ताह शेष आड़क आंध्र प्रदेश और तमिलनाडुर प्रबल वर्षा अनुमान करिछि जासन निकोलस। सेपटे जदि बात्या रिकवर करे तेबे ओडिशा रे मध्य माड़ होई पारे बोली एमिति किछि कुआ जाउथबा बेले भारतीय पानीपाग विशेषज्ञ एबे बात्या नहीं कौन स्पष्ट सूचना देई नाहांती जहाँकि बर्तमान समय लघुचाप नहीं सूचना रही। तेबे लघुचाप सृष्टि होला परे एने स्पष्ट सूचना मिल पार बोली कहुछि। सेपटे राज्य को डराउछि शीत। भयंकर शीतरे थरुछि ओडिशा। 14 डिग्री तले 9टी स्थान। सेमिलीगुड़ा राज्यर सबुठारु ठंडा जगह। 9टी सहर तापमात्रा 14 डिग्री तले। राज्य में शीतर लहरी जारी रही। आभ्यंतरीण ओडिशा रे शीत आरंभ होइथिबा बेले आज राज्यर 9टी सहर तापमात्रा 14 डिग्री तले रही। राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा कोरापुट जिलार सेमिलीगुड़ा ठारे रेकर्ड होइछे। एठारे तापमात्रा 7.6 डिग्री रेकर्ड करिछि। तबे या छडा जी उदयगिरी रे 8.2 डिग्री और दारिंगबाड़ी रे तापमात्रा 10 डिग्री रेकर्ड होइछे। सेहीपरि अपरपक्षे कोरापुट रे 10.5, फुलबाणी रे 11, भवानीपाटन रे 12, सुंदरगढ़ जिले में किरई रे 12 डिग्री, संबलपुर जिला चिपिलीमारे 13.2 डिग्री और झारसुगुड़ा रे सर्वनिम्न तापमात्रा 13.6 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड होइछे। कटक भुवनेश्वर तापमात्रा 7 डिग्री तलक खसी। गत राति कटक रातिर तापमात्रा 16.6 डिग्री रही बेले भुवनेश्वर में 16.5 डिग्री रही। एने राज्य में शुखला पाग जारी रहिबो एवं आभ्यंतरीण अंचल में शीत आगामी 4 ରୁ 5 दिन जाए रातिर तापमात्रा में विशेष परिवर्तन संभावना नथिबा आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कुआଯାଇଛି। रातिर तापमात्रा आगामी 4 ରୁ 5 दिन जाए स्वाभाविक तापमात्रा ठारू 2 ରୁ 4 डिग्री जाए कम रहिबार संभावना रही बोली आकलन कर जाइछे। तबे एथिला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं। आगकु नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।